हेलो दोस्तों, आप सभी कैसे हो? उम्मीद करता हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आज हम लोग बनाने वाले हैं चिकन रेसिपी। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू होने से पहले अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें दोस्तों। आपके एक सब्सक्राइब से हमें मदद मिलेगी और आगे की भी बढ़ने की हिम्मत मिलेगी दोस्तों। इसलिए मैं आपसे बार बार रिक्वेस्ट करूँगा कि आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो देख सकते हैं दोस्तों, हम लोगों ने चिकन कट कर लिया है। अब हम लोग तेल गरम करके उसमें प्याज हम लोग डाल देंगे दोस्तों, और प्याज को अच्छी तरह से भून देंगे। दोस्तों, इस तरीके से हम लोग को चलाते रहना है चट्टू। दोस्तों, प्याज भून जाने के बाद उसमें हम लोग डालेंगे चिकन। तो देख सकते हैं दोस्तों, हम लोगों का प्याज भून चुका है। अब हम लोग इसमें डालेंगे चिकन। देख सकते हैं दोस्तों, हम लोगों ने चिकन भी डाल दिया है। अब इसको कुछ देर तक ऐसे ही चलाने मैरिनेट करते रहना है, चलाते रहना है चट्टू को। इस तरीके से दोस्तों हम लोग पहले इस चट्टू को चला लेंगे। दोस्तों, आप देख सकते हैं, अब इसमें हम लोग सिंपली नमक लगाएंगे दोस्तों। स्वाद अनुसार हम लोग नमक लगा देंगे। देख सकते हैं दोस्तों, हम लोगों ने नमक लगा दिया है। अब नमक लगाने के बाद दोस्तों इसको फिर से हम लोग मैरिनेट करेंगे, मिलाएंगे उसको चट्टू की मदद से। दोस्तों, यहाँ पे हम लोगों ने लगाया मिर्च और लहसुन का पेस्ट। इनको मिला के दोस्तों हम लोग फिर से उसको मिलाएंगे। देख सकते हैं दोस्तों, हम लोगों ने लहसुन और मिर्च का पेस्ट लगा दिया है। अब थोड़ा स्टीम का भी ध्यान रखते हैं, क्योंकि दोस्तों घर से बाहर में आज का रेसिपी बन रहा है। देख सकते हैं दोस्तों, अब हम लोग इसमें लगाएंगे हल्दी का पाउडर। देख सकते हैं दोस्तों, हम लोगों ने हल्दी का पाउडर भी लगा दिया है जरूरत के हिसाब से। देख सकते हैं दोस्तों, हल्दी लगाने के बाद चिकन बिल्कुल बनने को चला है। ऐसे कुछ देर तक बनाते रहना है, चलाते रहना है चट्टू भी। दोस्तों, आप देख सकते हैं चिकन तैयार हो रहा है, और आज का चिकन बहुत ही बेहतरीन बन रहा है दोस्तों, मसालेदार। दोस्तों, अब हम लोगों ने लगाया है जीरा गोलकी का पेस्ट, जो चट्टू की मदद से उसको हम लोग कर लेते हैं। तो इसको मिला देना है दोस्तों। मिलाने के बाद कुछ देर तक ऐसे ही चलाते रहना है चट्टू। फिर अंत में हम लोग दोस्तों लगा देंगे गरम मसाला का पेस्ट और मीट मसाला का पाउडर। फिर दोस्तों इसको हम लोग उतार देंगे। देख सकते हैं दोस्तों, हम लोगों ने पेस्ट और चिकन मसाला का पाउडर हम लोगों ने डाल दिया है। अब इसको इस तरह से मिलाने के बाद दोस्तों हम लोग इसको सिंपली उतार देंगे, क्योंकि मीट मसाला लगने के बाद दोस्तों लगभग 4 से 5 मिनट तक या उससे भी कम